ਚਰਨਾ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਮੈਂ ਗਾ ਕੇ ਲਵਾਈ ਹੈ ਇੱਧਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਦਰ ਤੜੀ ਫੜ ਸਾਰੇ ਵੱਲ ਬਹੁਤ ਜਲ ਤੇ ਧਾਰਮਿਕ ਕੈਸਟ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਪੰਥ ਖਾਲਸਾ ਟੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰਚ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਦੋ ਚਾਰ ਆਈਟਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖਾਸ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਕਲਾਕਾਰ ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਹੰਸਰਾਜ ਹੰਸ ਜੀ ਬੇਬੀ ਮਖਸੂਸ ਗੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਾਮਵਰ ਕਲਾਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਸੇ ਕੈਸਟ ਦੇ ਟਾਈਟਲ ਤੋਂ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਲੇਟੈਸਟ ਕੈਸਟ ਮੇਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਟਾਈਟਲ ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਸੱਜਰੇ ਥੱਲੇ ਮੁਕਲਾ Thank you.
ਕੌਣ ਸੀ ਕੈਸਟ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਨਪਸੰਦ ਗੱਲ ਹੁਣੇ ਸੀ ਕੈਸਟ ਜੋ ਇੱਕ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਗੈਰਾਂ ਨਾਲ ਪੀਂਘਾਂ ਝੂੜਦੀਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਹੱਸਦੀ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਹਾਏ ਨੀ ਮੇਰੀ ਜਾਨੇ ਹੁਣ ਕਦ ਮੇਲ ਹੋਣਗੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲੁੱਟਿਆ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕੇ ਮੁੱਕਰ ਗਏ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਹੰਝੂ ਡਿੱਗਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਗੱਲ ਹਰ ਸਹਿਜ ਟੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਿਰ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦਵਿੰਦਰ ਖੰਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲਿਖੀ ਹੈ ਗੀਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਨ ਮੰਗਿਆ ਉਦੋਂ ਹੋਰ ਸੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੋਹਣਿਆ ਲਈਆਂ ਖਬਰਾਂ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਮੰਗਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ ਤੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਹੋਰ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਗਾਹ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੋ ਗਈ ਇਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਿ ਨਿਗਾਹ ਕਿੱਦਾਂ ਬਦਲਦੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰੇ ਵੱਡਾ ਵੀਰ ਦੇਵੀ ਮਖਸੂਸਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਚਾਰ ਲਾਈਨਾਂ ਸੰਗੀਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਵੀ ਮਖਸੂਸਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਲਾਈਨਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਦੇਣ ਬਦਲ ਗਏ ਸਜਣਾ ਦੇ ਅੱਜ ਹੋਰ ਕਹੇ ਦਿਆ ਨਾਥ ਬਦਲ ਗਏ ਸੱਜਣਾ ਦੇ ਉਹ ਹੁਣ ਦੀ ਨਹੀਂ ਚੜੋ ਜੇ ਤਾਰਿਓ ਦਿਨ ਰਾਤ ਬਦਲ ਗਏ ਸੱਜਣਾ ਦੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਹੋਏ ਕਈ ਹੋਰ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ ਦੇ ਵੀ ਫੈਸ਼ਨ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਅੰਗ ਸਾਖ ਬਦਲ ਗਏ ਸੱਜਣਾ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਫੇਰ ਨਾ ਸੋਹਣਿਆ ਲਈ ਖਬਰਾਂ ਕਿਰੇ
नवी गल जी कि चक ने फटे टाइटल थले कैसर मार्केट जाई सी जिदे हंसवीर जी मेरा गुरदास मान सरदूप सिकंदर होर बहुत सारे कलाकार देख के गीत से जोड़ा मेरा अपना गीत है वोदिया चार लाइन सिर्फ दो मिनट लिए थोड़ी नजर कर जा रहा बलिए एक साड़ी गल सुन नवी गल है थोड़े बच्चों बहुत सुपेश आवाज में जो आते हैं उन्होंने दिलों प्यार कर दो इस तरह एक बार तुम वो कैसेट भी जरूर सुन के वेखना तेरी तोड़ बलिए दविंदर भाजी उन्होंने खुद आवाज में गाए हुए अटकी तो दोस्तों अज के प्रोग्राम की वापरे मैं लास्ट आइटम क्योंकि बहुत वधिया वधिया कलाकार जिन्हों का मैं पहला जिक्र किया उन्होंने तो बिना होर बहुत सारे कलाकार अज शाम तक थोड़ी सेवा लिए इतने पहुंचे हुए हैं शौकी साहब के चरणों में हाजिरी वो भी मैं इतने दो मिनट लड़े हैं वो तारा वजदा मेरा जरा नूर मिलती है वो गीत है जिद पूरी दुनिया के मेरी पछाण बनी है मेरी सब तो पहली कैसेट गैरा नाल पीघा झूट दी उहदे मैं रिकॉर्ड कराया सी जिहो जिहा प्यार रिस्पोंस इत्थे पंजाब विच मिलिया तुहानू सारिआं नूं पता पर बाहरले देशां विच इस गीत नूं इन्ना ज्यादा पसंद किया गया कि लफ्ज़ां 'च वर्णन करना औखा बस इन्ना कु फर्क है तुसीं कहिंदे हो बोतारा वजदा वे गीत दा नां ते बाहरले दुनिया मिल जांदी है कह के इस गीत नूं फरमाइश करदे आ सो दोस्तों बोतारा वजदा वे रांझणा नूर मिलदी मोरी दो मिनट जो हाथ किसी का
ਘੁਮਾ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਕੀ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜੇ ਝੂਠੇ ਪਤੇ ਲਿਖਾ ਜਾਂਦੇ ਖਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਕੀ ਲੈਣਾ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਸ਼ੌਕੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਲੇ ਲੱਗਦੇ ਰਹਿਣੇ ਆ ਹਰ ਵਾਰੇ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਮਿਲਦੇ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰਾਂ ਕਰ ਗਏ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੁਰਨਾ ਹੁਣ ਸੌਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ
मिला जो सानू सहयोग मिलया तुहाडे वल्लों जो हुंगारा मिलया इहदे लई सारी प्रबंधक कमेटी वालों मापणे वालों सारे कलाकारों वालों तुहाडा एक बार फिर तहे दिलों शुक्रिया अदा करदा ते प्रोग्राम नूं अगे तोरन लई हुण माइक मैडम आशा शर्मा जी ने एक बार फिर देण जा रहे हैं। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह। समागम के मुख मेहमान ठेकेदार सुरिंदर सिंह जी भुल्लेवाल अठा तो असं बहुत ही मशहूर हाँ उन्होंने कि उन्होंने अपने अतदेव जेमिया थोड़ा जा समा सा कटिया क्योंकि इलेक्शन बिजी ने नरसिंह हल्के तो चोन लड़ रहे हैं आजाद कैंडीडेट तौर पर। मैं उन्होंने ट्रस्ट वालों मंच वालों हार्दिक स्वागत करदा। इस दे नाल ही मैं हार्दिक स्वागत करदा डी पी आर ओ साहब प्रोफेसर बी एस बल्ली ते ए पी आर ओ साहब धुग्गा साहब वो भी साढ़े सदे उचेचे तौर पर कबूल करते हुए इतने तशरीफ फरमा ने। सूचना मिली है कि डी सी साहब ए डी सी साहब वो पौने चार बजे पंडाल में पहुँचने वाले ने। मैं सिक्योरिटी वाले वीरां नूं बेनती करदे आ कि प्लीज़ हुण साडी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के तुहाडे अगे कि सानू कुछ सीट्स वेलियां करवा के दिओ। मैं उन्हां सज्जनां अगे हाथ जोड़ के बेनती करदा कि प्लीज़ साडी रिक्वेस्ट है कृपा करके डी सी साहब आ रहे ने साडे कोल सीट्स है नहीं गियां जिहड़े सज्जन बिना पास तों बैठे ने मेहरबानी करके 10-15 सीटां साडे वास्ते वो आपे छड्ड दिओ जदों तुहाडे कोल कोई वलंटियर आवे। इह साडी हाथ जोड़ के बेनती है। शुक्रिया। प्रोग्राम थोड़ी जी एक चेंज मैं सरदार सुरिंदर सिंह जी ठेकेदार साहब उन्होंने बेनती करते हैं कि मंच पर आके अपने कर कमलों के नाल सन्मान देन ताड़ी जसवंत सिंह तान उरा नूं ताड़ी अमर सिंह शौंकी यादगारी ताड़ी सन्मान दिता जा रहा। एक बार तान साहब के नाम से ताड़ियाँ बेबी मखसूस मेरी उरा साझी सभा मेरी बेनती अपने साज मंच से सजा ल सरदार सुरिंदर सिंह जी ठेकेदार ठेकेदार साहब अपने कर कमलों के नाल सन्मान देंगे ताड़ी जसवंत सिंह जी तान साहब नूं ताड़ी अमर सिंह शौंकी यादगारी ताड़ी पुरस्कार दिता जा रहा। एक बारी ताड़ियां ताड़ी जदों गाउंदे ने तो बौले फड़कण ला देंदे ने जोश आ जांदा है। ते मैं नाल ही दो मिनट के लिए माइक देवांगी सरदार सुरिंदर सिंह जी ठेकेदार साहब नूं। प्रधान साहब अते मेंबर साहबान साडे कलाकार वीर साडियां भैणां साडे जिन्हां नूं सम्मान किया है प्रधान साहब अते इलाके तो मेला देखने आई हुई सारी साध संगत वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। आज का जो मेला शौकी यादगार मेला हर साल की तरह मनाया जाता है ये साढ़े पंजाब का एक महान मेला है। मैं उन्होंने वीरां दा जिहड़े हर साल की तरह ये मेला मनाते हैं और मैं उन्होंने कलाकारों का अते इलाके की सारी साध संगत का तहे दिलों धन्यवाद करता हाँ कि इस मेले के विच तुसीं हम आ के आउंदे हो। मैं अपने वालों इस मेले की कमेटी अते प्रधान साहब नूं यह यकीन दिवांदा हाँ हर साल की तरह जिस तरह के तुहानूं सहयोग देंदे हो हर साल की तरह इसे तरह सहयोग देंदे रहांगे। इन्हां ही शब्दां दे नाल मैं सारे कलाकारां दा और शौंकी मेले के ट्रस्ट के प्रधान साहब मैंबर साहबान
आई हुई सारी सरवासन सत्संग का इधरों धन्यवाद करता हाँ अते फतेह बुलाता हाँ। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। हेलो बेनती करते हैं नाल बिचों उठ रहे सज्जन के प्लीज बैठो। हाँ जी हम नौवे शौकी मेले संबंधी सुबिनार रिलीज किया जाएगा। सुबिनार रिलीज करेंगे सरदार सुरिंदर सिंह जी ठेकेदार भोलेवाल अठा मैंबर जिला योजना बोर्ड। मैं बेनती करता डॉक्टर बी एस चेला जी के वह भी नेड़े आ जाए। सेमिनार रिलीज किया जा रहा। सेमिनार की कुंड चुकाई की रस्म अदा कर रहे हैं सरदार सुरेंद्र सिंह जी ठेकेदार साहब। ढाडी अमर सिंह शौंकी होर की याद लग्या नौवां शौंकी यादगारी मेला। मेले की सारे लख लख मुबारकबाद। इस बाद तुम सुनोगे बहुत वधिया गायक कलाकार जिन्हों के हम तक लिखे हुए गीत बड़िया सुरीलिया आवाजों के रिकॉर्ड हुए तो बेड़े परवान चढ़े देवी महसूस करी और उस तो बाद आप सुना हंस राज हंस जी ने सुविधा रिलीज किया गया। एक बार ताड़िया जोरदार मुबारकबाद दें परिवार को इस ट्रस्ट को इस शुभ मौके से किताब मुहब्बतों के फुल हरी सिंह बरन और एक किताब रिलीज कर रहे हैं ठेकेदार साहब। 51 किताबा उन्होंने ट्रस्ट में दी हैं। भाई रंगतै वालों शुक्रिया अदा करते हैं। नाल ही मैं बेनती करती हूँ डॉक्टर हरविंदर सिंह जी बाट साहब ने खेती विकास अफसर गढ़ शंकर के मंच से तशरीफ लेके आन ते कैसेट रिलीज कर अपने करकमलों के नाल। भाई हरी सिंह बरन जिन्हों की किताब रिलीज की गई है डॉक्टर हरविंदर सिंह बाट विकास अफसर गढ़ शंकर कैसेट रिलीज करेंगे मिस टीना दी जो कि बब्बर कैसेट कंपनी के वालों कैसेट कड़ी गई है। सो बाट साहब ने मेरी बेनती है कि कैसेट रिलीज करो मिस टीना ने मेरी बेनती है वह अगे आ जाए। शौंकी साहब डॉक्टर दिलबाग राय जी चेयरमैन साहब ने मेरी बेनती है मेरी आवाज सुन दो भी स्टेज पर आ जाए। जलंधर के वालों कढ़ी गई है इश्क दा तुंबा। एक बार मुबारकबाद के रूप में ताड़ियां तुहाडे सारयां दे वालों शुक्रिया जी शुक्रिया मेहरबानी। एक मिनट के लिए माइक देवांगी बाट साहब को। इस मेले भाग ले रहे मेरे बुजुर्गों भरावो ते भैणों मैनू अज बहुत खुशी हो रही है कि गुलदस्ता किस तरह नाल सजा है। अज असी इस पवित्र दिहाड़े से इकट्ठे हुए हाँ। असं छोटे छोटे होंगे सो शौकी साहब ने सुनते होंगे सी उन्होंने बोल हसना खेलना मन परचा इस दुनिया को कीला जाना दो सच के बोल सुना गया भजना वाला शौकी ये अज भी मेरे कन्ना गूंजते ने। मोड़ वारस साहब ने इन्हों फिर सुरजीत किया है आशा जी जो स्कूल संचालन ने जब उन्होंने मूंह तो फुल करते हैं तो सामने दरख्त भी झूम लग पाते हैं। मैं धनवादी हाँ बहुत बहुत धनवादी हाँ इन्होंने इस मैनेजमेंट का जिन्होंने मैं निमाणे इन्हें बाण बाशिया तुहाडे दर्शन करने का मौका दिता। मेरी दिली ख्वाहिश है कि मेले हर साल इस तरह लगते रहन गुलदस्ता इस तरह खड़े रहे। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। शुक्रिया बाट साहब शुक्रिया मेहरबानी। मेरे लिए पहला इनाम आया सी मैं नाम अनाउंस करने का पहला मौका नहीं मिले। रवीर कुलवीर सिंह जी कैनेडा तो नाल ही ASI सरदार सतवान सिंह जी साडा नौजवान पुलिस ऑफिसर इन्हों कलाकारों के बहुत प्यार है इन्होंने मैं तहे दिलों शुक्रिया अदा करती हूँ।
ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਵੀ ਮਖਸੂਸਪੁਰੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਖਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੈਸਟ ਪਹਿਲਾਂ ਬੜੀ ਮਕਬੂਲ ਹੋਈ ਸੀ ਐਡਰੈਸ ਤੇਰਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੀਤ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨ ਦੇਵੀ ਮਖਸੂਸਪੁਰੀ ਹੋਰਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਇੱਕ ਤਾੜੀਆਂ ਪ੍ਰਗਟ ਖਾਨ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚਲੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਦੇਵਾਂਗੀ ਪ੍ਰਗਟ ਖਾਨ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇੱਕ ਗੀਤ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰਗਟ ਖਾਨ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਇੱਕ ਮੇਟੀ ਦਾ ਮੈਂ ਦੌਲਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਮੇਰੇ ਆਂਟੀ ਜੀ ਆਸਰ ਜੀ ਦਾ ਤੋ ਟਾਈਮ ਇੰਨਾ ਕਿ ਬਾਹਲੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸੀ ਜੀ ਐਡਰੈਸ ਤੇਰਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸ੍ਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਮਾਨਕ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਔਰ ਆਂਟੀ ਹੋਣਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਤੀਜਾ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਗੀਤ ਇੱਕ ਗਾਉਣਾ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਵੈਸੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਲਾ ਮੇਰੀ ਆਈ ਹੋਈ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਪੇਸ਼ਕਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਅੱਖਾਂ ਕੱਟ ਤੇਰਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਹਜੇ ਕੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਲੈਂਦੀ ਸੀ ਸਾਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਨੀ ਹਜੇ ਕੱਲ ਦੀ ਗੱਲ
मेरे लापर के सोता है और साथी ना भाई जी का खालसा है भाई जो सिखते मेरे आंटी जी एक मेरी ताड़ियों पर जोरदार ये बाकी साढ़े सारे का भतीजा है